ओ अर्शु और गुड़िया, क्या कर रही हो? कुछ नहीं। कुछ नहीं। हाँ। अर्शु, आज तुम दोनों जंगल में घूमना चलोगी? हाँ। बाबूड़ी, आप भी चलोगी? हाँ। तो तुम किस में चलोगी घूमने? मैं टेम्पो में। टेम्पू में चलोगी तुम? हाँ। बाबूड़ी, आप? हाँ। टेम्पू में? ठीक है, तो चलते हैं अपन टेम्पू में। गुड़िया, तुम लेके आ जाओ अपने टेम्पू को और अपन चले फिर जंगल में। मम्मी ले आई गुड़िया टेम्पू को? तो चले अब अपन जंगल में। या कौन से टेम्पू में चलोगी तुम? इस टेम्पो में। इस टेम्पू में जाओगी जंगल में? हाँ। ठीक है, तो चले। हाँ। ठीक है गुड़िया, अब अपने टेम्पू को स्टार्ट करो आप ठीक। और ले चलो इनको। या जा रही हो तुम जंगल में हाँ। अपने टेम्पू को लेके? ठीक है, तो चलने दो इसको धीरे धीरे। धीरे चलो गुड़िया, धीरे। तुम थक गई हो क्या? हाँ। तो अब आगे चलने दो, पास में ही है जंगल और वहाँ तुम्हारे को बहुत सारे खिलौने मिलेंगे। चलो तो। लो गुड़िया, जंगल आ गया है और तुम्हारे लिए वहाँ सरप्राइज है। वहाँ पे बहुत सारे बड़े बड़े खिलौने हैं जिसे तुम्हें ढूंढना है। गुड़िया, तुम चलोगी जंगल में? हाँ। तो चलो, आ जाओ, तुम्हारे जंगल में आ जाओ तुम। तो गुड़िया, जंगल आ गया है और तुम्हें एक सरप्राइज है वो जिसे तुम्हें ढूंढना है। चलो ढूंढो उसको, वो कहाँ पे है सरप्राइज। तो गुड़िया तो जंगल में आ गई टेम्पू लेके और पहला सरप्राइज ढूंढने में निकल गई है। चलो गुड़िया को पहला सरप्राइज क्या मिलता है, चले देखते हैं बच्चों हम लोग। लो गुड़िया, पहला सरप्राइज ढूंढो तुम्हें क्या मिलता है। ओ गुड़िया को तो हेलीकॉप्टर मिल गया। चीज क्या मिली है? हेलीकॉप्टर। गुड़िया, तुम्हें हेलीकॉप्टर कैसा लगा? बहुत अच्छा। अब ये तो बहुत अच्छा लग रहा है। गुड़िया, हमें दूसरी चीज ढूंढनी है, वो भी तुम्हारे लिए सरप्राइज है। चलो जंगल में ढूंढने चलो। तो चलो गुड़िया, तुम दूसरा सरप्राइज ढूंढो और तुम्हें दूसरे सरप्राइज में क्या मिलता है। ओ बच्चों, गुड़िया को तो बहुत बड़ी वाली गाड़ी मिल गई है। गुड़िया, ये कौन सी गाड़ी है? टेम्पो। गुड़िया, तुम्हें एक गाड़ी मिली है क्या? हाँ। ओ, ये तो बहुत अच्छी गाड़ी लग रही है। गुड़िया, तुम तीसरे सरप्राइज के लिए तैयार हो? हाँ। चलो ढूंढो तीसरे सरप्राइज में तुम्हें क्या मिलता है। ये मिलता है। ये क्या है? चलो बच्चों, गुड़िया को तो बहुत बड़ा ट्रक मिला है। इस ट्रक का तुम क्या करोगी? खेलूंगी। खेलोगी क्या? हाँ। और इसमें रेत भी भरोगी क्या? हाँ। चलो ठीक है। गुड़िया, चौथे सरप्राइज के इधर आ जाओ और क्या मिलता है तुम्हें चौथे सरप्राइज में। ओ नो, गुड़िया को तो बंदूक मिल गई है। गुड़िया, इस बंदूक का क्या करोगी तुम? सबको मारूंगी। सबको मारेगी क्या? हाँ। किस किस को मारेगी? इस बंदूक से तुम किसको मारोगी? ना भूत तो मारूंगी। भूत को मारेगी? कैसे मारेगी? ऐसे ऐसे। हाँ। चलो, तुम्हें पांचवा सरप्राइज ढूंढना है और पांचवे सरप्राइज में तुम्हें क्या मिलता है इस जंगल में, और तुम्हें और कुछ बहुत सारे खिलौने ढूंढने हैं। ओ गुड़िया को ये क्या मिला? ये तो बहुत बड़ी टैक्सी मिली है। गुड़िया, इस टैक्सी से क्या करोगी तुम? इससे चलूंगी मैं। चलाओगी क्या? हाँ। कहाँ पे चलाओगी? घर के अंदर। गुड़िया, इसको भी थैली में मेल दो। और अभी हमें बहुत सारे खिलौने ढूंढने हैं, तुम्हारे लिए बहुत बड़ा सरप्राइज है जंगल के अंदर। अभी तो तुम्हें बहुत सारे खिलौने ढूंढने हैं। चलो। ओ गुड़िया को ये क्या मिली? ये तो बहुत प्यारी सी गाड़ी लैम्बोर्गिनी है। गुड़िया, इसका क्या करोगी तुम? इसको भी चलूंगी मैं। तुम तो बहुत सारी गाड़ियाँ चलाओगी क्या? हाँ। अच्छा गुड़िया, इस गाड़ी को भी इस थैली के अंदर रख दो। ठीक है। और अभी तो तुम्हें बहुत सारे खिलौने ढूंढने हैं। हाँ। चलो आगे आ जाओ जंगल के अंदर। या जंगल के अंदर ढूंढो, अब तुम्हें क्या मिलता है। ओ नो, गुड़िया को तो ये स्कूटर मिल गया, बहुत प्यारा स्कूटर है। गुड़िया, इसका क्या करोगी तुम? इसको भी चलूंगी मैं। तुम तो बहुत सारी चीजें चलाओगी क्या? हाँ। अच्छा,
चलो आगे आ जाओ जंगल में, इसको भी थैली में रख दो। ठीक है। गुड़िया चलो जंगल में अपनी थैली उठा लो, और अभी तो तुम्हें बहुत सारे खिलौने ढूंढने हैं, तो ढूंढो जरा जंगल के अंदर। ओ ये गुड़िया को ये कौन सी जिप्सी मिल गई? गुड़िया इसका क्या करोगी तुम? इसका भी मैं किए चलूंगी। घर पे चलोगी क्या इसको? हाँ। ठीक है, अभी तो तुम्हें जंगल में बहुत सारे खिलौने ढूंढने हैं, ठीक जंगल तो बहुत बड़ी है। गुड़िया के तो बहुत सारे खिलौने इकट्ठे हो गए, गुड़िया तो आज बहुत मजे लेगी, घर पे जाके इनको बहुत सारे चलाएगी। तो गुड़िया चलो, अभी तुम्हें तो बहुत सारे खिलौने ढूंढने हैं। ओ गुड़िया को ये तो बाइक मिल गई। ओ गुड़िया के तो आज बहुत सारे खिलौने इकट्ठे हो गए। गुड़िया इस बाइक का तुम क्या करोगी? इससे भी छुड़ जाऊंगी। स्कूल जाओगी क्या तुम? हाँ। स्कूल में इससे पढ़ोगी क्या? हाँ। ठीक है।